الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم صدق الله العظيم. محترم بزرگ اور دوستو عزیز ساتھیو, آج کے بیان کا عنوان ہے اسلام میں شادی بیاہ اور نکاح کے احکام و مسائل. دین اسلام واحد دین ہے کہ جس میں انسانی زندگی سے متعلق کوئی بھی عمل, کوئی بھی سچویشن, کوئی بھی گوشہ ایسا نہیں کہ جس کے احکام و مسائل نہ بتائے گئے ہوں, جس کا صحیح طریقہ نہ بتایا گیا ہو. خود شارع علیہ السلام نے پریکٹیکل عملی طور پر کر کے بھی دکھلایا اور احکام و مسائل کے اعتبار سے بتا کر کے بھی گئے ہیں. ہمارے یہاں نکاح کے تعلق سے بڑی بے ترتیبی اور افراط و تفریط سے کام لیا جاتا ہے. حالانکہ اسلام سادگی کو پسند کرتا ہے اور صاف ستھرے معاملات کو پسند کرتا ہے اور اسی کی تعلیم اور ترغیب دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن کریم کی ان آیتوں میں جو بھی خطبے میں تلاوت کی, یہ ارشاد ہے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ. اے مسلمانوں, نکاح کرو, مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ, ان عورتوں سے جو تم کو بھلی لگیں. فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ, جو عورتیں تمہیں پسند ہوں, جو لڑکیاں تمہیں پسند ہوں, ان سے نکاح کرو. مثنا, دو سے, وثلاثہ وربع, تین سے, چار سے. شروعات کہاں سے ہو رہی ہے؟ دو سے. کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ کہ نکاح کرو دو سے, تین سے اور چار سے. شروعات دو سے کی ہے, اسی لیے کسی نے کہا یہ لطیفہ ہے کہ آپ نے شادی ڈر والی کی ہے کہ آزادی والی کی ہے, کیونکہ اللہ نے دو سے شادی کی شروعات کی ہے, دو سے کرو, تین سے کرو, چار سے کرو, تو یہ تو آزادی والی شادی ہے. وَثُلَاثَ وَرُبَا, آگے کیا فرمایا؟ فَإِنْ خِفْتُمْ, اگر تمہیں ڈر ہو, فَوَاحِدَا, تو پھر ایک ہی پر اکتفا کرو. تو اگر آپ کی ایک ہی بیوی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ڈر والی شادی کی, آپ ڈرپوک ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, علماء نے اس سے لطیفہ نکالا ہے, کیونکہ اللہ نے نکاح کی شروعات کی ہے دو سے اور آخر میں فرمایا کہ اگر دو سے نہیں کر سکتے, تین سے نہیں کر سکتے, چار کو ایک ساتھ نہیں رکھ سکتے, تمہیں ڈر ہے کہ انصاف نہیں کر پاؤ گے, اللہ تعدلو, خرچے نہیں اٹھا پاؤ گے, کوئی اور وجوہات ہیں, فواحدہ, پھر صرف ایک ہی پر اکتفا کرو. کل کو گھر میں جھگڑے ہوں, لڑائیاں ہوں, گھر کا سکون برباد ہو جائے, آدمی ٹینشن میں زندہ رہے, اس سے بہتر یہ ہے کہ پھر ڈر کے سائے میں رہو, بس ایک ہی پر اکتفا کرو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں جو پوائنٹ کی بات میں سمجھانا چاہ رہا ہوں, فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ, کیا فرمایا؟ جو تمہیں پسند ہوں. کن سے شادی کرو؟ جو تمہیں پسند ہو. قرآن کریم کا یہ مزاج ہے کہ احکام میں عموماً مردوں کو مخاطب کیا گیا ہے, مگر وہی حکم عورتوں کے لیے بھی ہے. بعض جگہ عورتوں کے لیے الگ مسائل بیان کیے گئے, عورتوں کے لیے الگ مسائل بیان کیے گئے, تو وہاں الگ الگ خطاب کیا گیا.
औरतों को अलग नाम लेकर के पुकारा गया, मर्दों को अलग नाम लेकर के पुकारा गया। लेकिन जहाँ हुक्म एक है वहाँ पर ख़िताब किया गया, मुखातिब किया गया मर्दों को, लेकिन उसमें औरतें भी दाखिल है, भाई तुम्हारे लिए भी यही हुक्म है, सेम हुक्म है, तो अलग से लफ्ज़ लाने की या दोबारा बताने की ज़रूरत नहीं है, चूँकि तकरार हो जाएगा, बिला फ़ायदा बात हो जाएगी ज़्यादा। तो फरमाया फ़न किहू मा ताब लकुम मिनन निसा, जो लड़कियाँ जो औरतें तुम्हें पसंद हो उनसे शादी करो। कौन कह रहा है? अल्लाह तबारक व तआला। हमारे मुआशरे में दो बड़ी गलतियाँ पाई जाती हैं, असल मुझे उसी को बयान करना है। हमारे यहाँ निकाह के ताल्लुक से दो बड़ी गलतियाँ पाई जाती हैं, नंबर एक माँ बाप की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से, और दूसरे औलाद और बच्चों की तरफ से। माँ बाप की तरफ से तो गलती हमारे मुआशरे में ये उमूमी गलती है। आप किसी खित्ते में चले जाएं, हिंदुस्तान छोड़ो बल्कि शायद दुनिया के किसी खित्ते में आप चले जाएं, तो आपको ये रिवाज नज़र आएगा कि बच्चों से इजाज़त लेने का रिवाज नहीं है, अपनी मर्ज़ी थोपने का रिवाज है। मेरे दोस्त की बेटी है, रिश्तेदार की बेटी है, फ़लाने ने बताया बहुत अच्छा है, बेटा तू वहाँ शादी कर ले। हमने वहाँ निकाह फिक्स कर दिया, हमने बात कर ली है, तुम्हारा निकाह उससे होना है, ठीक है। और कहीं कहीं तो अगर लड़का ना माने तो ज़बरदस्ती, नहीं तो मेरे घर से निकल जा, मेरी बात नहीं मानेगा तो मेरे घर से निकल जा, प्रॉपर्टी में तेरा कोई हिस्सा नहीं है, मेरा तेरे से कोई ताल्लुक नहीं है। ये माँ बाप की तरफ से है। अगर आपको कोई चीज़ पसंद है, कोई बच्ची पसंद है, तो बेटे से राय मशवरा करें, देखिए मुझे वो लड़की पसंद है, आपका क्या ख्याल है उसके बारे में, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ठीक है, आप 10 दिन का, 15 दिन का, 20 दिन का, महीने का टाइम ले लो, अपने एतबार से भी आप तहकीक कर लो, अगर आपको भी अच्छा लगेगा तो करेंगे, नहीं तो कोई बात नहीं, दुनिया बहुत बड़ी है। ये मिजाज होना चाहिए, शरीयत ये चाहती है। और कुरान करीम की आयत फन किहू मा ताब लकुम, जो पसंद हो उनसे करो, ये आयत यही तकाजा करती है कि माँ बाप का ये रवैया होना चाहिए कि बेटा जो तुझे पसंद है तो करेंगे, जो तुझे पसंद नहीं है तो नहीं करेंगे। लेकिन मिजाज इसका उल्टा है। अगर माँ बाप ने कहीं रिश्ता करने की सोची और बच्चा इनकार कर दे, घर में वो लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं, वो वॉर शुरू हो जाती है, माओं को ये कहते हुए हमारे पास रिपोर्ट पहुँची है, तो अगर नहीं करेगा ना तो मेरा मरा हुआ मुँह देखेगा, ये सच है। अगर जहाँ मैं कह रही हूँ वहाँ नहीं करेगा तो मेरा मरा हुआ मुँह देखेगा, इमोशनल ऐसा ब्लैकमेलिंग और अत्याचार होता है जिसके कोई इंतहा नहीं है। ये बिल्कुल गलत है, शरीय एतबार से कतन गलत है, कुरान के एतबार से भी गलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चूँकि लड़कियाँ उमूमन शर्म व हया उनमें ज़्यादा होती है, आज के ज़माने के एतबार से तो नहीं कह सकते, लेकिन उमूमन लड़कियों में शर्म हया ज़्यादा होती है, तो वो खुल करके इजाज़त नहीं देती हैं, वो खुल करके नहीं बोलती हाँ मुझे मंजूर है, मुझे पसंद है, इशारे से अपनी रजामंदी का इजहार करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह तौर पर औरतों के बारे में इरशाद फरमाया, जब तक के उनसे इजाज़त ना ले ली जाए तब तक के उनका कहीं निकाह करना जायज़ नहीं होगा, निकाह होगा भी नहीं। लड़की ने इजाज़त नहीं दी है और आपने निकाह कर दिया, शरीयत कहती है निकाह नहीं होगा। हमारे यहाँ इस तरीके से ब्लैकमेलिंग की जाती है। ये पेरेंट्स की तरफ से है, लड़की को भी, उसके साथ भी यही मामला है, लड़के के साथ भी यही मामला है, जहाँ हमने तय कर दिया, जहाँ हम चाहते हैं, जो हमें पसंद है वहाँ करो। आपको पसंद है ना, आपके बच्चे बच्ची को नहीं पसंद हुआ तो आपका अपना एक मेयार है, आप कैसी बहू चाहते हैं घर में लाना, आपके दिमाग में एक उसका एक नक्शा एक खाका बना हुआ है, भाई हमारी बहू ऐसी होनी चाहिए। कभी कभी तो यहाँ तक के देखा गया है कि माँ बाप वो लड़की को पसंद नहीं करते, उसकी प्रॉपर्टी को, उसके ख़ानदान को देखते हैं। माँ बाप बड़े पैसे वाले हैं, बस पैसा देखते हैं, माँ बाप बड़े पैसे वाले हैं,
लड़की कैसी है कैसी नहीं है उससे उनको मतलब नहीं होता, क्योंकि लड़की को तो ज़िंदगी भर लड़का झेलेगा। हमने क्या करना है, हमारे पास तो जेवरात आ जाएंगे, कपड़ा आ जाएंगे, हमारी इज्जत बढ़ जाएगी। अरे देखो किस खानदान में शादी की है, किन लोगों से शादी की है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपको एक भी मिसाल ऐसी नहीं मिलेगी कि माँ बाप ने ज़बरदस्ती शादी कर ली हो, एक भी मिसाल नहीं मिलेगी। बल्कि यहाँ तक कहे हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने एक लड़की को पैगाम निकाह भेजा, एक औरत को पैगाम निकाह भेजा कि जी हम आपसे शादी करना चाहते हैं, अगर आपकी रज़ामंदी हो तो बताइए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काश तुम उसको एक नज़र देख भी लेते, क्योंकि देख लोगे तो मालूम पड़ जाएगा लड़की कैसी है कैसी नहीं है, क्योंकि सुन करके एक अलग जहन में नक्शा बनता है और ख़ुद से देख करके एक अलग नक्शा और एक अलग थिंकिंग सोच बनती है। तो फरमाया कि एक नज़र अगर देख भी लेते तो ये और ज़्यादा मोहब्बत का बाइस बनता। यहाँ तक शरीयत कह रही है। तो माँ बाप की तरफ से हमारे गलती ये होती है कि औलाद की मर्ज़ी नहीं पूछी जाती। ऐसे एक दो नहीं, दसियों फ़ोन कॉल मेरे पास आते और मैसेज आए हैं कि जी ज़बरदस्ती हमारी फुला से शादी कर दी गई है, हमको लड़की पसंद भी नहीं है। अब माँ बाप कहते हैं कि बेटा तू हंसता क्यों नहीं है, तू हंसता ही नहीं है, सीधे मुँह बात ही नहीं करता है, मुझे उसके साथ ज़िंदगी गुजार रहा हूँ जो मुझे पसंद नहीं है, तो हंसी कैसे आएगी मेरे चेहरे पे। अब माँ बाप हैं तो कहीं ना कहीं आगे तो आदमी मजबूर होगा ना। और हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि हमने औलाद पैदा कर दी है ना तो वो हमारे ग़ुलाम है, उस पर हमारा सारा हक है, बस जैसा हम कहेंगे उसको वैसा ही करना चाहिए और वैसा ही होना चाहिए, उसकी अपनी कोई मर्ज़ी नहीं होनी चाहिए। क्यों, हम माँ बाप हैं ना, हमने पैदा किया है। तो वो तो अल्लाह ने ज़रिया बनाया एक पैदाइश का, जैसे अल्लाह के अहकाम आपके लिए हैं उसके लिए भी हैं, जैसे आप अपनी मर्ज़ी में आज़ाद हो वो भी आज़ाद है। ये तो एक तवालुद तनासुल का सिलसिला है कि भाई इंसान का वजूद ही इस तरीके से होना है। इसका मतलब ये नहीं है कि पुराने ज़माने जैसे आप ग़ुलाम बना के रख लो कि मैं कहूँगा खा तो खाएगा, मैं कहूँगा उठ तो उठेगा, मैं कहूँगा बैठ तो बैठेगा। तो माँ बाप की तरफ से ये बड़ी मिस्टेक होती है और बड़े इसके फिर साइड इफ़ेक्ट देखने में आते हैं। यहाँ तक कि भी हमारे क़ुर्ब व जवार में, ज़्यादा दूर की बात नहीं कर रहा हूँ, ऐसी मिसालें मौजूद हैं, माँ बाप ने ज़बरदस्ती कहीं और शादी करा दी और लड़के ने फिर दूसरी शादी वहीं की जो उसको पसंद थी या जहाँ वो करना चाह रहा था। जहाँ वो शादी करना चाह रहा था उसने फिर वहीं की, दोबारा दो दो शादियाँ की। दो दो शादियाँ बुरी नहीं हैं, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ मिजाज नहीं है ना दूसरी शादी का, हमारे मशरक़ी इलाके में, हिंदुस्तान पाकिस्तान इन इलाकों में दूसरी शादी का रिवाज नहीं है। घर सर पे उठा लेती हैं। वो एक आदमी अपनी बीवी से कह रहा था, देख तू ना जन्नत में अपना दिल बड़ा रखियो, ठीक है, ये जो फीलिंग है ना, ये मुझे सौतन नहीं चाहिए, सौकन नहीं चाहिए, ये वाला दिल वहाँ नहीं रखना, वहाँ अल्लाह एक एक को 70-70 हूरे देंगे, तो ये तंग दिल लेके वहाँ नहीं आना। तो बोलती है सामने से, बोले कोई हूर हाथ तो लगा के दिखाए, सर ना फोड़ दूँ उसका। तो हमारे यहाँ का ये कल्चर है, दूसरी शादी को भी लोग ऐब समझते हैं, हालांकि वो ऐब नहीं है, ऐब हम लोगों ने उसको समझ लिया है। दूसरी शादी तो अच्छी बात है, खुशी की बात है, भाई मुआशरे में से जो आज बुराइयाँ हो रही हैं, जाहिर सी बात है कि लड़कियों की तादाद, आप अगर दुनिया का सर्वे भी देखें, आप गूगल पे चेक करें कि दुनिया में लड़कियों की तादाद ज़्यादा है कि लड़कों की, तो आपको नज़र आएगा कि लड़कियों की तादाद ज़्यादा है। और कुरान करीम की आयत उसकी दलील है
क्योंकि क्या फरमाया, फन की हुमात मिनन निसाई मसना वसुला सब रुबा, अल्लाह ताला एक एक को तीन तीन चार चार की इजाज़त दे रहे हैं, तो उनकी तादाद ज़्यादा है तभी तो इजाज़त दे रहे हैं। अगर लड़कियों की तादाद कम हो और फिर भी चार चार की इजाज़त दे दे तो बहुत सारे मर्द तो ऐसे ही रह जाएंगे कमारे। तो ये आयत में ये राज छुपा है कि भाई लड़कियों की तादाद हमेशा ज़्यादा होनी है, रही है और रहेगी, तभी कहा गया है दो से करो, तीन से करो, चार से करो, ताकि बैलेंस हो जाए, लेवल हो जाए। हमारे यहाँ पूरी ज़िंदगी एक ही पे गुजार देते हैं, अब वो जो तादाद ज़्यादा है वो कहाँ जाएगी? बुराइयों का, बदकारियों का जो इतना शुयू इस ज़माने में हो गया है वो इसीलिए है। जब आदमी को हलाल नहीं मिलेगा तो हराम खाएगा, खाना तो उसको है ना। जब भूख लगेगी अगर उसको हलाल नहीं मिलेगा तो हराम खाएगा वो। ऐसे ही जिस्म की भी भूख है, आदमी की पेट की भूख के बाद दूसरी सबसे बड़ी भूख जिस्म की भूख है। जैसे पेट की भूख बर्दाश्त नहीं होती, ऐसे ही जिस्म की भूख भी बर्दाश्त नहीं होती। तुम अगर उसके ऊपर तकवा लपेट लो ना, दीनदारी लपेट लो, और तहज्जुद, बड़ा तहज्जुद गुजार बंदा है, कोई तहज्जुद नहीं छूटती है, रोजे रखता है, सारा कुछ लपेट लो, लेकिन जब जिस्म की भूख लगेगी ना कुछ काम नहीं आएगा। क्योंकि अल्लाह ने कुरान में शर्मगाहों की हिफाजत का जरिया ही इसको बताया है, निकाह करो। हाँ, जब तक के निकाह की ताकत नहीं है, वसाइल नहीं है, तब तक के लिए कहा गया भाई रोजे रखो और दूसरे इस तरह के काम करो जिनसे शहवत टूटती हो। खैर, अर्ज ये कर रहा हूं कि कभी कभी माँ बाप के इन गलत फैसलों की वजह से यहां तक के देखा गया है कि जबरदस्ती जहां शादी करानी थी वहां भी करा दी, फिर लड़के ने वहां भी की जहां उसको करनी थी। अब इसका नुकसान ये हुआ कि जो पहली वाइफ थी उसने घर में लड़ाई झगड़े शुरू कर दिए। कल एक साहब से मुलाकात हुई तो उनके साथ भी यही मामला हुआ। पहली वाइफ जब तक घर नहीं आई, जब तक के घर सास ससुरे ने अपना घर उसके नाम पर नहीं लिख दिया, तब तक के ससुराल नहीं है, और इमोशनल ताने, तुमने तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, मुझे क्या नौकरानी समझ के रखा हुआ था घर में इतने साल से, मैं क्या बच्चे पैदा करने की मशीन हूँ, जब वही सब करना था तो मुझसे क्यों किए। वो तानो तशनी अलग, जब तक के घर नाम नहीं कर दिया तब तक आई नहीं वो। फिर ये होता है कुछ वक्त के बाद में लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं तो आदमी या तो उसको छोड़ेगा या तो इसको छोड़ेगा। और निकाह करने के बाद, ख़ास करके उस सिचुएशन में जबकि बच्चा भी हो गया हो, वो छोड़ने के बाद में जो औरत की ज़िंदगी अजियत से गुजरती है वो बयान से बाहर है। क्योंकि फिर जल्दी से रिश्ता नहीं मिलता है। बच्चा नहीं हुआ है, तलाक हो गई है तो चांसेस हैं। हमारे यहाँ आज कमारों के लड़के लड़कियों के निकाह करने के इतने लफड़े हैं, 30-30, 35-35 साल उम्र हो गई हैं लेकिन रिश्ते नहीं मिल रहे हैं, रिश्ते नहीं हो रहे हैं कमारों के। जो डिवोर्सी है उसको कहाँ से मिलेंगे? फिर ये सारे लफड़े होते हैं, आपने दो करी, रिवाज नहीं है, आपस में बनती नहीं है, लड़ाई झगड़े होंगे, आपको एक को छोड़ना पड़ेगा, यार जिंदगी जहन्नम बन गई है, क्या करूं, चलो किसी एक को तो छोड़ दूं। किसी एक को छोड़ेगा फिर उस लड़की की जिंदगी पूरी अजियत से गुजरेगी, तकलीफ से गुजरेगी। ये सारा कुछ हो रहा है माँ बाप के एक गलत फैसले की वजह से। इसलिए हमारे माशरे में एक गलती ये पाई जाती है कि लड़के से उसकी रजामंदी नहीं पूछी जाती, ये होना चाहिए। आपकी औलाद है, बहुत अच्छी बात है, आपने पाला, परवरिश किया, बहुत अच्छी बात है, ये आपका हक था, शरीयत बार से हक था, आप उसको पालें, परवरिश करें, अच्छी तरबियत दें, लेकिन ये भी हक है कि आप अच्छी जगह उसका निकाह करें। बाज़ उलमा ने यहाँ तक कहा है कि औलाद का एक हक माँ बाप के ऊपर उसके पैदा होने से पहले है। औलाद का एक हक माँ बाप के जिम्मे उसके पैदा होने से पहले है। कैसे? फरमाते हैं कि जब खुद का निकाह करे तो दीनदार लड़की से निकाह करे,
दीनदार लड़की होगी तो ही तो आगे जाके अपने औलाद की अच्छी तरबियत करेगी, परवरिश करेगी। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने का एक वाक़िया है, एक आदमी अपने बाप को मार रहा था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के यहाँ मुकदम में पहुँचा, आपने बुलवाया, भाई ये तेरा बाप है, इकराम कर, ताज़ीम कर, इसकी मार क्यों रहा है, इसके हुकूक़ हैं तेरे ज़िम्मे। उसने अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन, बेशक इसके हुकूक़ हैं, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि इसने मेरा कौन सा हक अदा किया। इसने अपनी ख्वाहिशों के लिए एक राह चलती औरत से शादी कर ली थी, तो उसी के असरात आएंगे ना। इसलिए उलमा फरमाते हैं कि उसके औलाद के पैदा होने से पहले औलाद का एक हक है कि जब अपनी खुद की शादी कर रहा है तो लड़की का इंतखाब सोच समझ करके करे, क्योंकि यही लड़की आगे चल करके उसकी औलाद की माँ बनेगी, तरबियत करने वाली बनेगी, परवरिश करने वाली बनेगी। तो जैसी माँ होगी वैसे आगे आपकी औलाद होगी, तो ये उसका हक है। हमारे यहाँ बहुत सारे पेरेंट्स वो हक ही छीन लेते हैं, नहीं हम जो चाहते हैं, हम जहाँ चाहते हैं वहाँ शादी करो, ये नहीं होना चाहिए। फन की हो मा तो लकुम मिनन निसा, जो तुम्हें पसंद हो उनसे करो, ये कुरान कहता है। दूसरी गलती हमारे माशरे में औलाद की तरफ से है, और वो औलाद की तरफ से ये है कि आजकल इश्को मुआशक़े के ऐसे चक्कर चल रहे हैं कि अल्लाह की पनाह, ये भी गलत है। अगर औलाद को, लड़के लड़की को किसी से शादी करनी है, कोई पसंद है, किसी से प्यार है, लव है, तो माँ बाप को कॉन्फिडेंस मिले, उनको बताएं। याद रखिए, अपनी पसंद का इजहार करना शरीयत इसकी इजाज़त देती है, मना नहीं करती है, मगर यहाँ पर माँ बाप को भी समझना चाहिए कि अगर बच्चा अपनी पसंद का इजहार कर रहा है तो ये कोई गलत बात नहीं है। हमारे यहाँ इसे बेहयाई समझी जाती है, अच्छा इसे कोई पसंद है। और फिर ये होता है, बहुत सारे घरों में देखा कि जिसके बारे में बच्चे बच्ची ने कहा मुझे ये पसंद है, उसको छोड़ करके किसी से भी करवा देंगे, खामखा की दुश्मनी पाल लेते हैं। इसने अपनी पसंद का इजहार किया कैसे, इसकी हिम्मत कैसे हुई किसी से मोहब्बत करने की, उसको छोड़ करके किसी भंगी से भी ब्याह देंगे मगर उससे नहीं ब्याहेंगे, उसमें क्या बुराई है भाई। अगर वो दोनों राजी हैं तो उससे बेहतर तो निकाह की बुनियाद ही नहीं पड़ेगी। निकाह का रिश्ता तो प्यार और मोहब्बत पे चलता है, उसूलों पे थोड़ा ही टिकता है, जबरदस्ती उस पे थोड़ा ही टिकता है। जितना प्यार मोहब्बत ज्यादा होगा उतना लॉन्ग टाइम ये शादी चलेगी। तो लड़कों को अगर कहीं पर उनकी इच्छा ख्वाहिश है तो माँ बाप को बताना चाहिए कि जी मुझे फुला जगह पसंद है, आप बात करके निकाह करवा दो, ये शरीयत चाहती है। हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बीवी। देखिए मैंने अर्ज़ किया कि शरीयत ने कोई गोशा खाली नहीं छोड़ा है, कोई अमल, कोई सिचुएशन खाली नहीं छोड़ी है जिसके लिए अहकाम ना बताए हूँ। हमारे यहाँ लड़की वालों की तरफ से पैगाम निकाह नहीं भेजा जाता, शर्म समझते हैं इसको, अरे यार लड़की वाले हम थोड़ा ही बोलेंगे हमें आपके बच्चे से करना है, नहीं लड़के वालों की तरफ से हमको आना चाहिए। यहाँ हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैगाम निकाह भेज रही है। यहां से पता ये चला लड़की वाले पैगाम भेजें कोई शर्म की बात नहीं है, लड़की अपनी पसंद का इजहार करे ये कोई शर्म की बात नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखे, यहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया अपने चचा से, कॉन्फिडेंस में लिया, घर वालों को बताया मुझे फुला जगह से रिश्ता निकाह आया है, करूं कि नहीं करूं। चूंकि उस वक्त पेरेंट के हुक्म में वही थे, गार्डियन वही थे उनके, उन्होंने फरमाया हाँ बिल्कुल करो। बल्कि निकाह का खुतबा, निकाह भी हज़रत अबू तालिब ने करवाया है, आपके चचा जो हालत कुफ्र में थे उन्होंने निकाह कराया आपका हज़रत खदीजा से, खुतबा उन्होंने पढ़ाया निकाह का। तो अगर पसंद है तो माँ बाप को बताओ, समझाओ, उन्हें कायल करो, तब जा कर के शादी करो। और माँ बाप को भी यहाँ समझना चाहिए, अगर बच्चा अपनी पसंद का इजहार कर रहा है तो जाकर के उसकी तहकीक करो, अगर सही है तो करो भाई, बिस्मिल्लाह करो, और अच्छी बात है, आप रिश्ते ढूंढने से बच जाओगे, आप ढूंढने से बच जाओगे अगर वो बताते हैं कि हमें फुला जगह पसंद है। लेकिन हाँ, इसमें भी माँ बाप को तहकीक करनी चाहिए, या उनका हक है,
लड़का लड़की वाकई सही है, हमारे मेयार का, हमारे लिए मालदारी के अतबार से लेवल का नहीं। मैं बड़ा मालदार हूँ, नहीं नहीं मालदारी नहीं, शरीयत में मालदारी का अतबार नहीं है, दीनदारी का अतबार है। दीनदार है कि नहीं? क्योंकि मालदार तो उल्टा आपको आगे परेशान करेगा या करेगी, दीनदार परेशान नहीं करेगा, हुकूक समझ करके उनको अदा करेगा। तो आप तहकीक करो, लड़का लड़की अच्छे हैं, नेक हैं, दीनदार हैं, तो बिस्मिल्लाह पढ़ो। और अगर आपको लगता है नहीं खराबी है लड़के में या लड़की में, जिसके बारे में हमारे बच्चे हमारे औलाद कह रही है उसमें खराबी है, सही नहीं है, तो फिर प्यार से बैठ करके बच्चे बच्चे को समझाओ, बेटा उसके अंदर ये खराबी है जो तुम्हें अभी नहीं दिख रही है, वो लोग ऐसे लोग हैं, मोतबर जरिए से तहकीक के साथ बताएं, उसको प्यार मोहब्बत से समझाएं, बेटा उसके अंदर ये चीज़ें हैं, ये खराबियाँ हैं, शादी कामयाब नहीं होगी। प्यार से समझाएंगे तो समझेगी, अल्लाह ने सबको अकल दी है, अच्छा बुरा सबको पता है, जब आप प्यार से समझाएंगे तो वो समझेगी भी और आपकी बात मानेगी भी, और होना है तो उसमें भी खैर होगी, नहीं होना है तो उसमें भी खैर होगी। और अगर ये तरीका, ये शरी तरीका जो मैं बता रहा हूँ, अगर ये नहीं अपनाएंगे तो फिर क्या होगा, आपकी औलाद भाग के शादी कर लेगी, आपका नाम डूबा, और कल को आगे चल करके फिर उनमें लड़ाइयाँ झगड़े होंगी, वो दोनों परेशान। क्योंकि उमूमन घर से भाग करके जो शादियाँ किए जाती हैं उनको सक्सेस होते हुए नहीं देखा है उमूमन, इल्ला माशाल्लाह किसी की हो गई हो तो अलग बात है, नहीं तो वो शादियाँ कामयाब नहीं होती, क्योंकि शैतान लड़ाई झगड़े के मौके हर रिश्ते में लेकर के आता है। कोई नहीं दावा कर सकता कि भाई हमारे में मियां बीवी में अब तक की लड़ाई झगड़े हुए नहीं, कुछ ना कुछ बात के लेके होती होती है। अब वो प्यार के रिश्ते में फिर बढ़े, पहले तो बड़े तुर्रमखा बनते थे, पहले तो यूं कहते थे, पहले तो मुँह कहते थे, अब क्या हुआ, तुमने तो शादी की थी भाग के, तुम्हें तो मुझे भगा के लेकर के आए थे, वो जो टोन आपस में जो चलती है, ताने जो चलते हैं, फिर वो दोनों की जुदागी पर आकर ख़त्म होते हैं। अच्छा यहाँ तक भी, अभी मेरठ का ही केस है, कल परसों का केस है, वो लड़की ने बता दिया होगा मुझे फला जगह ये चीज़ पसंद है, अगले दिन उसका सर तो अब तक भी नहीं मिला हुआ, कहाँ है, लाश मिली है लड़की की। इतने ईगो पे क्यों ले लेते हैं, उसको ये समझ से बाहर है। इसलिए मैंने ये अर्ज़ किया कि अगर बच्चे अपनी पसंद का इजहार करते हैं, उन्हें करना चाहिए, पसंद है ज़िंदगी में कोई भी किसी को भी कहीं भी पसंद आ जाता है, आप आकर के माँ बाप को बताओ, माँ बाप को तहकीक करनी चाहिए, अच्छी चीज़ है तो रिश्ता कर देना चाहिए। लेकिन मैंने अर्ज़ किया कि भंगी से करवा देंगे मगर उससे नहीं करवाएंगे, ये हमारे यहाँ का मेंटली प्रॉब्लम है, ये नहीं होना चाहिए। नहीं तो फिर वही होता है कि भाग करके शादी करते हैं, फिर उसके नतीजे गलत निकलते हैं। ये एक दो नहीं, आप अखबारात पढ़ेंगे सैकड़ों वाकयात आपको ऐसे मिलेंगे, दो प्यार करने वालों को दुनिया से ही उठा दिया गया, किसी ने गुस्से में आकर के, ईगो में आकर के बेटी को मार डाला, किसी ने बेटे को मार डाला। इतना आसान है, अल्लाह के यहाँ हिसाब नहीं देना, एक जान को तुम कत्ल कर रहे हो कितनी सी बात पे कि उसने अपनी पसंद का इजहार किया है। तो इसलिए अर्ज़ ये कर रहा हूँ कि हमारे मुआशरे में निकाह को लेकर के ये दो बड़ी खराबियाँ हैं, एक पेरेंट्स की तरफ से है कि ज़बरदस्ती बिना उसकी मर्ज़ी को पूछे शादी करा दी जाती है, दूसरी औलाद की तरफ से कि निकाह और प्यार कर लेते हैं, माँ बाप को बताते नहीं हैं, भाग करके शादी कर लेते हैं, दोनों ही चीज़ें गलत हैं। इस्लाम में निकाह को बड़ा आसान बनाया गया है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने निकाह हुए हैं पैगाम निकाह भेजा गया, हज़रत आयशा के यहाँ पैगाम निकाह भेजा गया, हज़रत सफ़िया के यहाँ पैगाम निकाह भेजा गया, यहाँ तक कि एक उम्महातुल मोमिनीन दूसरे मुल्क में थी हबशा में, आपने जो हबशा का बादशाह था नजाशी उससे कहा आपके यहाँ जो भी मुसलमानों का काफिला आया हुआ है उसमें मुझे फला लड़की पसंद है, आप मेरा उनसे निकाह करवा दें। ये शरीयत है, ये इस्लाम है, यही इस्लाम चाहता है। जब तक कि हमारा मिजाज ये नहीं बनेगा, याद रखिए मुश्किलें दर मुश्किलें बढ़ती जाएंगी। इस्लाम बड़ा सादा है, बड़ा आसान है, अद्दीन युसरुन, दीन आसान है। कब आसान है, जब आप जैसे वो नाजिल हुआ, जैसे वो आया, जैसे हुजूर ने फरमाया करके दिखाया, जब आप उसको ऐसे एक्सेप्ट करेंगे और अमल करेंगे तब।
और अगर आप मुआशरे के दबाव में, रस्म व रिवाज में, अपनी अना जिद घमंड में अगर उस एतबार से आप फॉलो करना चाहोगे तो फिर परेशानियाँ बढ़ेंगी, घटेंगी नहीं। तो ये शादी ब्याह के मामलात में हमारे यहाँ ये दो चीज़ें पाई जाती हैं, इस वजह से ज़िंदगी अजाब हो गई है। माँ बाप को भी डर रहता है यार पता नहीं किसको दामाद बना के घर लेकर के आ जाए, माँ बाप को डर रहता है पता नहीं किससे शादी कर लेवे, कैसी बहू लेकर के आ जाए, और औलाद को डर रहता है यार पसंद तो है लेकिन घर वालों से कैसे बोलूँ, मानेंगे नहीं घर वाले, मानेंगे नहीं। ये डर नहीं होना चाहिए औलाद में, इसलिए कहा गया तरबियत का एक उसूल है, औलाद की तरबियत का एक उसूल है कि जब वो बच्चा है उसके लिए शफीक माँ बाप बन करके रहो, खूब प्यार और मोहब्बत दो, और जब वो 8-10 साल की एज में आ जाए तो सख्त बाप के दर्जे में रहो, उसके साथ में सख्ती का मामला करो, क्योंकि 8-10 साल की उम्र से लेकर के 20-25 साल की उम्र तक के उसकी तरबियत का ज़माना है, लिखाई पढ़ाई का ज़माना है, उसमें अगर प्यार मोहब्बत दिखाओगे वो बिगड़ जाएगी, एकदम सख्त बाप बन करके रहो, भले ही वो तुम्हें जालिम क्यों ना कहे लेकिन जायज़ बात पे, नाजायज़ पे नहीं। और 25-30 साल की उम्र के बाद में जब शादी हो जाए तो अब उसका दोस्त बन करके रहो, वो मौके पे जब उसकी तालीम तरबियत मुकम्मल हो गई है अब उसके दोस्त बन जाओ, क्योंकि अगर आप दोस्त बनोगे तो वो आपको सारी बातें शेयर करेंगे, बताएंगे, आपसे मशवरा करेंगे, आपके ऊपर एतबार होगा तो हर चीज़ में वो आपको शामिल करेंगे, और अगर आपका वही अकड़ूपन रहा तो फिर वो चुपके चुपके वो काम कर, चुके डर है ना पप्पा मानेंगे नहीं, तो वो सारे काम कर जाएंगे कि आपको पता भी नहीं होगा और बाद में हो सकता है कि आपको शर्मिंदगी उठानी पड़े। ये तरबियत का उसूल है, अक्सर लोगों को नहीं पता है। हमारे यहाँ जो शुरू से अकड़ूपन में है मर जाएगा कि लाश भी उसकी अकड़ी रहेगी, लाश में भी सीधा नहीं होगा, वो ऐसी अकड़पन उसके अंदर होती है, ये नहीं होना चाहिए। तरबियत का उसूल है शरीयत ने, तब जाकर के बेहतरीन औलाद पैदा होती है और उसका एक मुआशरे में नाम होता है। तो ये मिजाज हमारा होना चाहिए, शरीयत के ताल्लुक से निकाह के जो ये अहकाम व मसाइल बताए गए, जो ये चीज़ें बताई गई, इनको अपने अंदर लेकर के आओ, तब फिर देखिए कितनी आसान है, दीन आसान है। अल्लाह ताला के सुनने ज़्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन।